कहीं दूर एक हरी भरी जंगल में हल्की सी गुनगुनाहट गूंज रही थी। वो हवा नहीं थी, न पत्तों की सरसराहट, वो था एक टिड्डा, हरे पत्ते पर बैठा अपने छोटे से लकड़ी के गिटार पर मधुर धुन छेड़ता हुआ। वो ऐसे गा रहा था जैसे पूरी दुनिया सिर्फ उसके गीत के लिए थमी हो। सूरज की किरणें उसकी चमकती पंखों पर नाच रही थीं। उसी वक्त एक छोटी सी चींटी वहां से गुजरी। अपने से 2 गुना बड़ा अनाज का दाना उठाए वो रुक गई और बोली, तुम सारा दिन गाते रहते हो, कुछ काम नहीं करते? टिड्डा मुस्कुराया, काम? आज का दिन कितना सुंदर है, काम कल कर लेंगे, जिंदगी छोटी है, गाने दो। चींटी ने हल्की सी मुस्कान दी, सिर हिलाया और चल पड़ी। लेकिन उसके कानों में टिड्डे का गाना गूंजता रहा देर रात तक। नींद आने से पहले उसने सोचा, शायद वो सही कह रहा वो। दिन गुजरे, हफ्ते बीते और जंगल का रंग बदलने लगा। हरी पत्तियां भूरी पड़ गईं, हवा ठंडी हो चली थी। सूरज अब पहले जितना गर्म नहीं था। चींटी का घर, चींटियों का शहर पूरी तरह व्यस्त था। सब अपने खाने का भंडार जमा कर रही थी, दरवाजे बंद कर रही थी सर्दी की तैयारी में। बाहर वहीं टिड्डा अब भी गा रहा था, लेकिन अब उसकी आवाज में वो गर्मी नहीं थी। ठंडी हवा से उसके पंख कांप रहे थे। वो बुदबुदाया, थोड़ा और वक्त मिलता तो मैं भी कुछ जमा कर लेता। एक शाम चींटी ने उसे फिर देखा। बर्फ गिरने लगी थी। टिड्डे के पंख सुस्त हो गए थे, लेकिन चेहरे पर अब भी मुस्कान थी। देखा, मैंने कहा था ना, जिंदगी कितनी खूबसूरत है, वो फुसफुसाया। चींटी कुछ पल के लिए ठिठक गई। इसने तो हमारा मजाक उड़ाया था, अब क्यों मदद करूं, उसने सोचा। लेकिन तभी टिड्डे की खांसी की आवाज आई, धीमी, टूटी हुई, जिसने उसके दिल को हिला दिया। रात भर वो सो नहीं पाई। उसके कानों में फिर वही गाना गूंज रहा था, वो गीत जो कभी जिंदगी से भरा था। उसने उठकर रोटी का टुकड़ा उठाया और बाहर निकली। बर्फ अब तेज थी। कहाँ हो तुम, उसने पुकारा। कोई जवाब नहीं, बस हवा की सिसकियां। थोड़ी दूर एक जमी हुई पत्ती के नीचे उसने उसे पाया, चुप, ठंडा, लेकिन होंठों पर हल्की मुस्कान लिए। तुम आ गई, टिड्डा बमुश्किल बोला। चींटी ने टिड्डे को ढूंढ लिया। उसकी आंखों में आंसू आ गए। चलो मेरे साथ चलो, उसने धीरे से कहा। वो उसे अपने घर ले गई। बाकी चींटियां हैरान थीं। इसका क्या कर रही हो? चींटी बोली, यह भी हमारी तरह जिंदगी से प्यार करता है। उसने टिड्डे को सूखे पत्तों में लपेटा, खाना दिया और उसकी देखभाल की। कुछ दिनों में टिड्डा धीरे धीरे ठीक होने लगा। अब वो फिर गाता था, लेकिन उसके गीत बदल चुके थे। अब वो मेहनत, दोस्ती और कृतज्ञता के गीत थे, जहां मेहनत और खुशी दोनों साथ नाचते थे। वसंत आया। सूरज की पहली किरण चींटियों के घर में दाखिल हुई। सब बाहर निकली फिर से काम शुरू करने के लिए। टिड्डा मुस्कुराया और बोला, इस बार मैं भी तुम्हारे साथ हूं। चींटी हंसी और बोली, और शाम को हम सब मिलकर गाएंगे। और उस दिन जंगल ने एक नया गीत सुना, जिसे गाया था मेहनती चींटियों ने और उस गायक टिड्डे ने। एक गीत जिसमें मेहनत भी थी और संगीत भी, क्योंकि असली जिंदगी तब खूबसूरत होती है जब काम और खुशी साथ चलते हैं।